बच्चे को जुकाम हो गया है, दवाई खा नहीं सकता। कोई बात नहीं, आप ये घरेलू नुस्खा कीजिए, आपके छोटे बच्चे को तुरंत आराम मिलेगा। एक साफ सा कपड़ा ले लीजिए, साफ सुथरा सा हो, और उसके अंदर 4 से 5 चुटकी अजवाइन डाल लीजिए और उस अजवाइन को तवे पर गरम कर लें। पोटली बना लें छोटी सी, और उसको धीरे धीरे तवे पर हल्का हल्का सा गरम कर लें। और गरम करने के बाद बच्चे को सुंघाएं धीरे धीरे। दिन में 3 से 4 बार बच्चे को सुंघाने से तुरंत जुकाम में आराम मिल जाएगा। कर लीजिए घरेलू नुस्खा।